अल्पसंख्याक समुदायातील युवक युवतींना प्रगतीच्या मुख्य प्रभावात आणण्यासाठी त्यांच्यात आश्वासक वातावरण निर्माण करणे गरजेचे आहे या अनुषंगाने पोलीस अधीक्षक श्रीकांत दिवरे यांच्या मार्गदर्शनाखाली धुळे जिल्हा पोलीस प्रशासनामार्फत अल्पसंख्याक आणि इतर युवक युवतींसाठी शुक्रवारी एकोणतीस डिसेंबर रोजी धुळे शहरातील शंभर फुटी रोड मारिया हॉल येथे एक दिवसीय पोलीस भरतीपूर्व पूर्व मार्गदर्शन शिबिराचे आयोजन करण्यात आले होते या शिबिरात पुर पोलीस अधीक्षक श्रीकांत दिवरे यांच्यासह अनेक उपस्थित अधिकाऱ्यांनी विद्यार्थ्यांना मार्गदर्शन केले के या शिबिरात पोलीस भरतीचा अर्ज कसा करावा त्यासाठी कोणकोणती कागदपत्रे आवश्यक असतात त्याची कशी होते याची माहिती दिली विद्यार्थ्यांची उंची वजन कशा प्रकारे तपासतात त्याचे प्रात्यक्षिक देखील दाखवण्यात आले शारीरिक चाचणीत जास्तीत जास्त गुण मिळवण्यासाठी कोणकोणते शारीरिक व्यायाम केले पाहिजे आहार काय असला पाहिजे याबद्दलही मार्गदर्शन केले या प्रसंगी जिल्हा पोलीस अधीक्षक श्रीकांत दिवरे जमियत उलमाचे अध्यक्ष मुक्ती कासिम जिलानी चाळीसगाव पोलीस स्टेशनचे पोलीस निरीक्षक धीरज महाजन आरपीएस मुकेश माहुले मोहाड़ी पुलिस स्टेशन के पुलिस निरीक्षक शशिकांत पटिल देवपुर पुलिस स्टेशन के पुलिस निरीक्षक सतीश घोटेकर पुलिस उपनिरीक्षक किरण कोठोड़े सामाजिक कार्यकर्ते जावेद बिल्डर अधिकारी उपस्थित बिल्डर करियर पदाधिकारी अधिकारी तरुण लेकिन मैंने देखा हुआ है मुस्लिम और बहनों में जिस तादाद में इसका अवेयरनेस चाहिए जिस तादाद में गवर्नमेंट जॉब के लिए क्या करना चाहिए कैसे गवर्नमेंट जॉब मिलते हैं इसके बारे में बहुत ज्यादा अवेयरनेस नहीं है इनफैक्ट ज्यादा निगेटिविटी है मैंने यह भी देखा हुआ है कि कई जगह पे ऐसे अच्छे अच्छे ग्रुप्स महाराष्ट्र में बनते हैं ताकि जो मिलके प्रिपरेशन कर सकते हैं मिलके स्टडी कर सकते हैं मिलके फिजिकल एग्जाम का प्रिपरेशन कर सकते हैं लेकिन मुस्लिम कम्युनिटी में तौर पे यह बिल्कुल मुझे नजर नहीं आता इसलिए शायद मैं थोड़ी कड़वाट बात करूंगा लेकिन जो है वो सच्चाई है या मैंने रखूंगा तो फिर कौन रखेगा इसलिए मुझे मुझे एक मैं एक सिंपल आपको उदाहरण देता हूं कैसा होता है दोस्तों हम लोग हम लोग थोड़ा नैरो माइंडेड थिंकिंग में पड़े हमारा सराउंडिंग जो होता है वो इतना इतना ब्रॉड अभी रहता नहीं है एक छोटा सा उदाहरण मैंने कभी पढ़ा था कि अगर दो दो बर्तन लिए जाए फॉर एग्जाम्पल एक बर्तन में पानी और उसमें कोई भी एक जानवर डाल दिया जाए फॉर एग्जाम्पल मेंढक मेंढक डाल दिया जाए और नीचे से छोटा सा आग उसको लगा दिया जाए एकदम छोटा पानी क्या होगा दोस्तों धीरे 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 उसका टेम्परेचर बढ़ता रहेगा लेकिन अंदर जो जानवर है जो मेंढक है फॉर एग्जाम्पल वो क्या करता है खुद को एडजस्ट करते रहता है